वेलकम बैक टू अनदर वीडियो और आपका आज की वीडियो में स्वागत है। आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं वो एक बहुत ही डिफरेंट टॉपिक है और हम लोगों के लिए मैं कहूंगी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि उसको हम लोगों ने काफी दफा काफी जगहों पर देखा है। वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन वो आज मतलब एक्चुअल में है क्या वो आज हम जानेंगे और टाइटल बताएंगे। मॉडल टाइटल है हाउ द एंटायर वर्ल्ड लव दिस स्वस्तिका अंटिल इट गेट्स मिसयूज्ड। अच्छा, और हम लोगों को ये भी नहीं पता था कि इसका नाम स्वस्तिका है, हालांकि हम लोगों ने देखा बहुत दफा था। और आज वीडियो देखते हैं इसके बारे में, लेकिन उससे पहले इस वीडियो के चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा मैं ब्लॉगिंग चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। चलिए देख लेते हैं वीडियो। दिस स्वास्तिक व्हिच इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू संस्कृत वर्ड ओके सु एंड अस्ति व्हिच लिटरली मींस गुड एंड टू एग्जिस्ट And to exist can be found on the doorsteps of many Hindus, which is made by using red dyed powders, also known as kumkum, rice and flowers, to decorate the ground of the entrance. In Hinduism, it is also believed that the four limbs of swastik are associated with several emblematic meanings. It can be constructed as the four Vedas. Okay. The four limbs can also be considered as the four goals of life according to Hinduism, which are Dharma, Arth, Kam, Moksh. It is also construed as the representations of the four directions, the four Yug, and the four seasons. Four Yug. The swastik is found to be among the most perennial symbols of humanity. The archaeological evidence dating back to 4000 BCE, showing its usage in the Indus Valley civilization, where it was used tremendously. The swastik has been used for at least 8000 years in the Balkans. In Ukraine, a sculpture carved with recognizable swastik dating back to 10000 to 13000 BCE was found. The oldest known usage of swastik dates back to the end of Ice Age. Other religions that originated from India also usually use the swastik for its similar auspicious meaning. In Jainism, it is considered as the symbol of seventh Tirthkar. Jains also believe that the arms symbolizes one of the four places of cycles of birth and death where the soul is reincarnated. In Buddhism, swastik represents Buddha's footprints and heart. At one time or another, people throughout the world have used swastik. The Phoenicians used it to symbolize sun. The Native Americans have used swastik-like symbols for quite a long period. For the Hopi, the swastik represents wandering clans. And Navajo people use it in healing ceremonies as a whirling log. The swastik was also used in Europe and North America as a good luck symbol. In the 19th century, before the misappropriation of the symbol by the Nazis, it appeared on the certain beverage bottles including Coca-Cola and beer bottles. Many scouting groups in Europe and the Boy Scout in the USA used the auspicious symbol on their badges. A town named Swastik was founded in Ontario, Canada, which remains as the same location to this date. In the US Army's 45th Infantry Division, swastik was used as a sleeve insignia during the 1920s until the rise of Nazis. The Nazis used the swastik to indicate their notion of Aryan identity, as they despicably failed in understanding the true meaning of the Sanskrit word Aryan. Their belief were rooted in the Aryan invasion theory, which was now being disproved. The Nazis, throughout that, there was a master race or a group of people known as the Aryans, some of whom invaded and conquered the Indian subcontinent. The reality was way different than what they had imagined. The Sanskrit term Aryan means noble, which mainly refers to the conduct of people. The misconduct of Nazis led to the reasonable aversion to all of the Nazi symbolism, including their illustration of swastik. The European Union attempted to ban the usage of swastik in all form, discontinuing its depiction.
The Hindus have spoken up against the ban of the sacred symbol. A representative of the Hindu Forum said that swastik had been around for 5,000 years as a symbol of peace. There have been constant efforts around the globe through interfaith dialogue to clear the misunderstandings regarding the symbol in recent years. At the second Hindu-Jewish Leadership Summit in 2008, formal recognition to the long positive history of swastik was put into motion. It mentioned that swastik is an ancient and greatly auspicious symbol of the Hindu tradition. It has been inscribed on Hindu temples, ritual altars, entrance and even account books. The participants recognized that this symbol has been sacred to Hindus for millennia, long before its misappropriation. Thank you so much guys for watching this video. If you liked it, please like, comment and subscribe. If you haven't, बात करें अगर आज इस वीडियो की तो स्वस्तिक को हम जो है काफी देर से बहुत सारे क्योंकि बचपन से हम ड्रामे देखते आए हैं इंडियंस तो उसमें जो हमने काफी ज्यादा देखा है इसे बनते हुए मैडम सॉरी मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा पॉइंट आउट करी क्योंकि हमारे मैंने हम लोग बताए अक्सर ड्रामा बोलते हैं हम लोग ऐसे यहाँ पर ड्रामा ही बोलते हैं जो हम लोग टीवी पर देखते हैं बट किसी ने हमें पॉइंट आउट किया था कॉमेंट सेक्शन में याद आया कि सीरियल बोला करें ड्रामा मत बोला चलिए जो हम सीरियल देखते थे उसमें जो हम जो है देखते हैं बनते हुए फिर मूवीज में भी देखते हैं इवन के जहां तक मुझे लगता है जो कुंडली होती है ना उसके ऊपर भी मैंने से बनते हुए देखा है और मैंने देखा है कि जैसे कोई नई चीज खरीदी है और घर की दीवारों पर मैंने देखा है स्पेशली मतलब मैंने बहुत देखा है कि जैसे कोई सेलिब्रिटी है अब मुझे नेहा कक्कर याद आ गई है क्योंकि नेहा कक्कर ने जब नई एक गाड़ी खरीदी थी उस पर भी उन्होंने ये बनाया था तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम देखते तो थे लेकिन हम लोग को पता नहीं था कि इसका मतलब अच्छा आपको याद है जब हम गुजरांवाला गए थे तो वहाँ पे पानी वाला तालाब वाला जो मंदिर था उसका जो गेट था ना उस पे भी बना हुआ था पानी वाला तालाब वाला मंदिर जो था जो रेलवे लाइन क्रॉस करके अंदर बाजार में था हो सकता है मतलब मैंने नोटिस नहीं किया कि उसमें बना था कि मैंने नोटिस किया था वीडियो में वैसे अगर होगा तो वीडियो में नहीं था बट ये है कि जिस तरीके से पूरे मतलब मैं कहूंगी विश्व में यूज किया गया इसको और अभी तक ये इस्तेमाल होता है और मतलब एक टाइम पीरियड के बाद जैसे कि हम लोगों ने वीडियो में देखा कि बेसिकली हिटलर की जो आर्मी थी उसके जो नाजी आर्मी थी उसका जो है सिंबल भी ये रहा वैसे क्योंकि मैंने काफी बार वो सिंबल देखा है इवन के मूवीज में भी देखा है लेकिन कभी जहन हाँ जहन उस साइड पे नहीं गया बिल्कुल एक चीज ये भी है कि मौजम जो वो सिंबल है ना उसमें बीच में ना वो नहीं बना हुआ मतलब जो नहीं वो नहीं दूसरा जो है ना अगर देखा जाए तो ये थोड़ा बॉक्स इस तरह आता है और वो इस तरह आ जाता है बिल्कुल मैं एक बात ये बता रही इसकी रीजन ये भी क्योंकि हम लोग जो सीरियल्स वगैरह देखते हैं मूवीज में देखते हैं ना अक्सर हम लोग जो छोटी छोटी चीज है ना उसको भी मिस नहीं करते लाइक जैसे उसके अंदर डॉट्स होते हैं तो जैसे नाजी का हम लोगों ने देखा या हम लोगों ने कोका कोला का देखा या फिर हम लोगों ने इसमें अमेरिका की जो यूनिफॉर्म थी उसमें भी देखा तो मतलब उसमें कैनेडियन यूनिफॉर्म थी नहीं कैनेडा का शहर गांव है कि पता नहीं शहर है कैनेडा की ही आर्मी है उसकी रेजिमेंट है उसके उस पर बना हुआ था अच्छा मुझे अमेरिका लगा था हो सकता भाई मैं गलत हूँ तो लेकिन कनाडा का नाम जो उनसे है वो भी स्वस्तिक के नाम पर है यानी कि अगर देखा जाए तो दुनिया में जितने भी देश हैं वहां पे कभी ना कभी जो है ये साइन यूज होता रहा और अभी भी हो रहा है इवन कि मुझे अच्छी तरह याद आ रहा है कि समटाइम्स हम जो है ना यानी कि क्योंकि हमें तो इतना वो नॉलेज नहीं था स्टार्टिंग में कई शादी के कार्ड से भी साइडों पे ये बना होता है डिजाइन एज ए डिजाइन जो है बना होता है अच्छा और ये जैसे इसमें दिखाया गया कि फूलों से या फिर चावल से ना चावल से फूलों से हम लोगों ने तो ज्यादातर वो देखा है आई थिंक वो जैसे कुमकुम के साथ हम लोगों ने देखा और हिंदुइज्म में इसका क्या मतलब है ये जो हम लोगों ने थोड़ा डिटेल पढ़ा और इसमें भी बताया गया है कि इसके राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों के जो सिंबल्स हैं उनके मीनिंग है एक तो ऑब्वियसली जिस तरीके से उन्होंने वेदास के बारे में बताया उनके उसके साथ भी कनेक्शन है फिर जो राइट फेस सिंबल्स है वो सिंबलाइज करता है सूर्य यानी कि सन को प्रॉस्पेरिटी को और गुड लक को जबकि लेफ्ट फेस जो कि लेफ्ट फेस है वो सिंबल करता है नाइट को और तांत्रिक एस्पेक्ट्स ऑफ काली को तो हर चीज का कुछ ना कुछ मकसद होता है और मतलब होता है ये सच में जैसे जैसे हम लोग चीजें देखते जा रहे हैं और मतलब हम लोग जानते जा रहे हैं और इस चीज के लिए मैं बहुत क्यूरियस थी क्योंकि हम लोग इतने टाइम से देखते आ रहे थे बट
हमें कभी पता नहीं था। और यहाँ पे मैं अगर बात करूँ इंडस सिविलाइजेशन जो कि इस पूरे एरिया की सिविलाइजेशन स्टार्टिंग सिविलाइजेशन जिसे कहा जाता है, उसमें भी जब जो है जो रिसर्च हुई होगी चीजें निकलेंगी उनमें से भी चीजें लाजमी निकलेंगी जैसे वीडियो में भी बताया गया। और मेहरगढ़ जो है वो भी बलोचिस्तान में जो है एक सिविलाइजेशन है, हड़प्पा पंजाब में, मोहनजोदड़ो जो है वो सिंध में है। तो अगर इन सिविलाइजेशन को आपस में देखा भी जाए ना तो एक दूसरे से काफी ज्यादा कनेक्ट होती हैं और अपने जमाने के हिसाब से बहुत ज्यादा मॉडर्न भी थी। अच्छा पता क्या, जब मौजूद हम लोग की वीडियो देख रहे थे ना तब मेरे जहन में ये चीज आती जा रही थी क्योंकि सब चीजें जो थी वो इकट्ठी ही यहाँ से मतलब एक रही हुई है। मैं ये सोची थी कि अगर कभी हम लोगों को मतलब ऐसे किसी जैसे मोहनजोदड़ो, हड़प्पा या टेक्सिला हम जो लोगों को जाने का अगर कभी मौका मिला ना तो मुझे ऐसा लगता है कि अब हम लोग चीजें बड़ी अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाएंगे और हम लोग मतलब मुझे लगता है और ज्यादा नोटिस मिलेगा कहीं ना कहीं पर हमारे दिमाग में होगा कि नहीं हम लोगों ने ये चीज ढूंढनी है, ये देखनी कि है या नहीं है। तो मुझे ऐसा लगता है कि और इंटरेस्टिंग हो जाएगा जब चीजें आप जानते हो। वेल आप जरूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये वीडियो, क्या आई एम श्योर कि आप में से बहुत सारे लोगों को इसके पीछे की हिस्ट्री पता होगी, लेकिन क्या पूरी दुनिया में ये इस तरह से मतलब इस्तेमाल किया जाता है किसी ना किसी तरीके से गुड लक के लिए या मौसम के लिए या किसी भी लिहाज से, आपको आइडिया था या नहीं जरूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। और अभी भी जैसे कि वीडियो में भी दिखाया कि अभी भी मतलब जैसे स्वस्तिक को लेकर कोशिश की जा रही है कि पूरी दुनिया में कि फिर से इसको मतलब इस सिंबल को उसी तरीके से इस्तेमाल दोबारा से जो है बिल्कुल एक बहाल किया जाए। तो आई होप के वो जल्दी से कामयाब भी हो जाए। तो आप जरूर शेयर कीजिए और देव हमें इजाजत हमारे वीडियोस लाइक हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। गुड बाय।